babies, how are you all? I hope you all are fit, fine and very happy at your home. We were learning chapter number 8, plants. And we were completing the back exercises. Right? हमने 101 तक complete कर लिया था. And now we are on 102. ठीक? तो अब इसमें क्या करना है? Grammar करना है. Grammar में क्या करना है? देखो तो. Join each pair of sentences using and. And means क्या होता है? And means होता है और. ये हाँ जो sentences दिए हैं, उनको हमको join करना है. Use करना है किस चीज़ का? और का. Well, और का use हम क्यों करते हैं? कैसे करते हैं? भाई, हमने chapter पढ़ा और उसकी back exercise निपटाई. Right? हमने chapter भी पढ़ लिया और back exercise भी complete कर ली है. थोड़ी बाकी है जो अभी हम कर रहे हैं. फिर जब हम कभी कभी कहते हैं कि मुझे पिज़्ज़ा खाना है और मुझे बर्गर भी खाना है, रिमेम्बर, हम कुछ इस तरह से बात करते हैं, तब हम दो या दो से ज़्यादा चीज़ों का यूज़ करते हैं, उनको पेयरिंग करते हैं और हम और का यूज़ करते हैं, एंड का यूज़ करते हैं. ठीक है? तो यहाँ पर भी हमको सेंटेंसेस दिए हैं और उनको हमको और के द्वारा, एंड के द्वारा ज्वाइन करना है. ठीक, स्टार्ट करते हैं. फर्स्ट वन इज ऑल प्लांट्स ईट. सभी पौधे खाना खाते हैं. दे ड्रिंक ऑल्सो. वे पीते भी हैं, पानी भी पीते हैं. अब इसको हम ज्वाइन करेंगे तो हिंदी में हम कैसे ज्वाइन करेंगे कि सभी पौधे खाना खाते हैं और पानी भी पीते हैं. राइट? हम ऐसे ही ज्वाइन करेंगे ना. हम ये तो नहीं कहेंगे कि सभी पौधे खाना खाते हैं और वे पानी भी पीते हैं. नहीं, हम सब्जेक्ट को एक ही बार यूज़ करते हैं. यहाँ पर आप जानते हैं कि दे का यूज़ प्लांट्स के लिए किया गया है. राइट? तो हम दे को रिपीट नहीं करेंगे. हम इसको लिखेंगे ऑल प्लांट्स ईट. ये तो हमने वैसा का वैसा ही लिख दिया. अब लिखना है एंड. ये हमारा एंड का यूज़ हो गया. देन ड्रिंक ऑल्सो. ठीक? ऑल प्लांट्स ईट एंड ड्रिंक ऑल्सो. हमने क्या किया? दे को गायब कर दिया. हम नेक्स्ट एग्जाम्पल में समझेंगे तो हमको ईजी लगेगा. शी इज अ डांसर. वह एक नर्तकी है. शी इज अ डांसर. शी इज अ सिंगर ऑल्सो. वह एक गायिका भी है. अब हम इसको लिखेंगे शी इज अ डांसर एंड. शी और इज दोनों को हम गायब कर रहे हैं क्योंकि शी इज यहां पर है. तो ये वाला शी इज हम गायब करके एंड अ सिंगर ऑल्सो. ये हो गया. इजंट इट सी सो इजी? एक और एग्जाम्पल देखते हैं तो और अच्छे से समझ में आएगा. दिस फ्लावर इज बिग. यह फूल बड़ा है. दिस फ्लावर इज बिग. इट इज ब्यूटिफुल ऑल्सो. अब क्या करना है? दिस फ्लावर इट इज. राइट? तो यहां पर हम शुरू करेंगे एंड बी ई ए यू टी आई एफ यू एल. रिमेंबर, हमने पिछली एक्सरसाइज में ब्यूटीफुल की स्पेलिंग करेक्ट की थी. ऑल्सो दिस फ्लावर इज बिग एंड ब्यूटीफुल ऑल्सो. हमने इट और इज को गायब कर दिया. ब्यूटीफुल ऑल्सो ले लिया. ठीक है? नेक्स्ट वन इज प्लांट्स फील पेन. प्लांट्स यानी पौधे दर्द महसूस करते हैं. दे फील प्लेजर ऑल्सो. वे आनंद भी महसूस करते हैं. अब हम यहाँ पर किसको गायब करेंगे? प्लांट्स के लिए क्या लिखा है? दे लिखा है. तो हम दे को गायब करके बाकी का फील कर लेंगे. सॉरी, बाकी का फील नहीं करेंगे, बाकी का लिख लेंगे. ठीक है? तो अब हम लिखेंगे एंड प्लेजर
also. Plants feel pain and pleasure also. Plants, पौधे, दर्द महसूस करते हैं और आनंद भी. Okay? Now, players, खिलाड़ी, are healthy, स्वस्थ हैं. healthy. Remember, हमको हर एक स्पेलिंग बहुत अच्छी तरह से लर्न होनी चाहिए, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए. ओके, सो प्लेयर्स आर हेल्दी. अब क्या है, एक सेंटेंस कंप्लीट होने के बाद हम एंड लगाते हैं, फिर प्लेयर्स आर, दे आर स्ट्रांग ऑल्सो, strong, स्ट्रांग ऑल्सो. ये हो गया कंप्लीट. सो हमने क्या सीखा आज, हमने सीखा कि हमको एंड लगाना है और हमको एंड कैसे लगाना है. दोनों सेंटेंस में जो कॉमन होता है हम उसको सिर्फ एक बार लिखते हैं, बाकी का एंड लगा के जोड़ देते हैं. जैसे कि ऑल प्लांट्स के लिए दे का यूज़ हुआ है तो हमने दे को गायब कर दिया और ड्रिंक ऑल्सो ले लिया. फिर शी इज़ अ डांसर में शी इज़ दोनों जगह कॉमन है इसलिए हमने दोनों को ले लिया. अब आप सोचेंगे कि अ डांसर और अ सिंगर में ए को क्यों कॉमन लेने पर भी हमने हटाया नहीं, वो इसलिए नहीं हटाया क्योंकि ये सिंगर के सामने लगा हुआ है. ठीक है, ये सिंगर के बारे में बता रहा है इसलिए हमने ए नहीं हटाया, लेकिन हमने शी और इज हटाया है. जस्ट लाइक दैट, दिस की जगह पर इट इज़ वाला पार्ट हमने हटा दिया, प्लांट्स की जगह पर, प्लांट्स फील की जगह पर दे फील वाला पार्ट हमने हटा दिया. देन प्लेयर्स आर हेल्दी, दे आर स्ट्रांग ऑल्सो में प्लेयर्स आर और दे आर वाला कॉमन है तो हमने दे आर वाला पार्ट हटा दिया. ओके, आई होप आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा.